चलो मैं सोने की ईंट इसमें छुपा देता हूँ, देखता हूँ कौन सी लड़की सोने की ईंट जीत पाती है। तो तुम लोग तैयार हो क्या? अरे हाँ, हम लोग सब लोग तैयार हैं। चलो मैं इस वाले डिब्बे को खोलती हूँ, देखती हूँ इसमें क्या निकलता। क्या मेरे सोने की ईंट निकलती है? अच्छा, इसमें पर्ची निकली हो, ये तो मेरे को तेरे से मिलेगी। क्या लो तुम्हारा गिफ्ट ये रहा, जाओ यहाँ से और देखो 1300 है। चलो मैं इसको खोल के देखती हूँ क्या इसमें मेरी सोने की ईंट निकलती है कि नहीं। चलो मैं इसमें से भी एक पर्ची निकली, इसमें क्या है देखती हूँ। चलो ठीक है, हमारा गिफ्ट ये है कि तुम्हारे 80 हथौड़े मारे जाएंगे। क्या मेरे 80 हथौड़े मारे जाएंगे? अरे मालिक, मैं तो मर ही जाऊंगी। मेरा बॉयफ्रेंड मुझसे क्या बोलेगा, जल्दी से बताओ। हो बहुत। चलो मैं इसको खोल के देखती हूँ, लेकिन उसे देखने से पहले प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। क्या मेरे सोने की ईंट निकलती है? ओहो, मेरे को लगता है कि मेरे सोने की ईंट निकल गई। दोस्तों प्लीज लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब